हैप्पी लाइफ गाइस। कैसे हैं आप सब लोग? होप आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। तो मैं आ गई हूँ फिर से एक रिक्वेस्टेड वीडियो लेके, जो स्नीजिंग चैलेंज है और अपने नाक को वॉश बेसिन में मुझे छींकना पड़ेगा। तो देखते रहिएगा एंड तक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर ज़रूर कर दीजिए फ्रेंड्स। तो आप सबके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और अच्छे अच्छे ब्लॉग्स देखने को मिलेंगे इसके बदले में आपको। तो ये बिल्कुल फ्री है, तो लास्ट तक देखना वीडियो को और मुझे बताना कि कितनी सारी छींकें आई थी मुझे, और आप ही को तो मुझे जिताना है, आप ही को मुझे जज करना है। तो एंड तक बने रहिए, लेट्स गो। तो मैं यहाँ पे कर रही हूँ फिर से पेपर पाउडर से। देखिए मेरे पास एक डिब्बा पेपर पाउडर, जो कैच मसालों का पाउडर था ना, वो पूरा मैंने स्नीजिंग चैलेंज के लिए ख़त्म कर दिया है। तो खानों में मैं कम यूज़ कर रही हूँ, स्नीजिंग चैलेंज में ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए मैं आज करती हूँ स्नीजिंग चैलेंज पेपर पाउडर के साथ। लेट्स गो। तो मेरे पास ये पेपर पाउडर है, तो मैं इसको थोड़ा सा लेती हूँ ढक्कन में इस तरह से, आप देख सकते हो, और इसको मैं इस तरह से डिप कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आप जब भी मुझे ये रिक्वेस्ट करते हैं ना, मुझे रोना ही पड़ता है। तो आप भी देखिए, आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा चैनल को और लाइक शेयर तो करना ही पड़ेगा। लेट्स गो। मुझे पहले ही छींक का कुछ आभास हो रहा है ये करने से पहले, क्योंकि बहुत स्ट्रांग होता है पेपर पाउडर। सक्सेस। तो पहली छींक है, आखिरी छींक आपको ही बतानी है, क्योंकि मेरे को तो याद ही नहीं रहता कि मैंने कितनी छींकें मारी, आपको ही बतानी पड़ेंगी। और ये फ्रेंड्स आपकी ही रिक्वेस्ट की गई वीडियो है, इसलिए मैं बना रही हूँ। तो आपको एंड तक देखनी पड़ेगी मुझ बाबा। आप देख सकते हो, छींक तो मुझे बाद में आती है, पहले ही रोना आ जाता है। अरे यार, इतना रुला रहे हो मुझे आप सब लोग मिलके। ये हो गई दूसरी छींक, नोज भी ब्लो होने लगा है धीरे धीरे। आप देख सकते हो, नोजी भी आ रही है मेरी। बाप रे, बहुत सारी छींकें आ गई। Now enough friends, so I'm going to blow my nose in wash basin.
तो फ्रेंड्स आप मुझे ज़रूर बताना कि ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो था, तो आप मुझे ज़रूर बताना कि मैं जीती या हारी, और जिन्होंने रिक्वेस्ट किया है वो भी मुझे बताना। ओके, तो मिलते हैं कल फ्रेंड्स, तो ज़रूर बताना। और सबसे पहले आपको ये 3 काम तो ज़रूर करने हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब। मेरा है डेली व्लॉग चैनल, तो आपको बहुत पसंद आएंगे व्लॉग्स, तो देखते रहिए। बाय बाय। Alright, alright, alright.